जय जवाहर संगवारी। तो आज हम देख सकते रक्षाबंधन के त्यौहार जे में हम खाली टाइम में रक्षाबंधन के त्यौहार तो हम मना चुके हैं, लेकिन सोचें खाली हन था हमारे बहुत दिन हो गए हमारे जॉन डियर ट्रैक्टर बाहर नहीं निकले, जो कि काम बंद होने के कारण पिछले 1 महीना से खड़े हैं। अब जाके देखते हैं स्टार्ट करना है, बहुत दिन हो गया। चलो आ